वाहिगुरु जी का खालसा श्री वाहिगुरु जी की फतेह। मैं वह सरजीत सिंह गाँव प्यौरी नज़दीक गिद्धलवा जिला श्री मुक्तसर साहिब पंजाब। गाँव प्यौरी गली नंबर 1414। आज हम सब नींबू की जानकारी प्राप्त करेंगे। जैसे नींबू जो होता है इसे संस्कृत में बीजपुर कहा जाता है और हिंदी में बिजौरा नींबू कहा जाता है और फारसी भाषा में तरंज कहा जाता है और अरबी भाषा में उत्तरंज कहा जाता है। ये जो बिजौरा बीजपुर नींबू होता है श्रेष्ठ गुणकारी होता है और बहुत सारे रोगों का शमन करता है। जैसे त्रिदोष नाशक होता है, वायु रोग, गर्मी और ठंड, बलगम, खांसी इन रोगों का शमन करता है। त्रिशा रोग, प्यास लगनी और वमन, उल्टी इन रोगों का भी नाश करता है और मदात्या रोग का शमन करता है और अर्श रोग, बवासीर इन रोगों का शमन करता है। और ये जो नींबू होता है श्रेष्ठ गुणकारी होता है, रुचिकारक होता है और गुलम आदि रोगों का शमन करता है। और जैसे ये जो बिजौरा नींबू होता है श्रेष्ठ होता है, रुचिकारक होता है, उदरसूल इत्यादि रोगों का शमन करता है। ये जो नींबू होता है श्रेष्ठ गुणकारी होता है और भूख तेज करता है और बहुत सारे रोगों का नाश करता है। और इसमें विशेष गुण ये होता है कि विष का शमन करता है, जैसे सर्प विष और जैसे कि बहुत सारे जो विष होते हैं इसका ये शमन कर देता है और जहर नाश कर देता है। और ये जो नींबू होता है श्रेष्ठ गुणकारी होता है और शीतल ठंडा होता है और बहुत सारे रोगों का नाश करता है और गुणकारी होता है। आयुर्वेद के श्लोकों में लिखा है कि बीजपुर फलम स्वादु रसमलम दीपनम लघु, रक्त पित्त हरं कंठ जीवा हृदय शोधकम, श्वास कास अरुचि हरं तृष्णा हरं स्मृतम। इस तरह के ये जो नींबू होता है श्रेष्ठ होता है, गुणकारी होता है। और आयुर्वेद के श्लोका में लिखा है कि बीज परम फलम स्वादु रसमलन दीपनम लघु। ये जो बीजपुर होता है नींबू इसका रस अम्ल होता है और स्वादिष्ट होता है। और रस अम्लन स्वादु रसमलन दीपनम लघु और हल्का लघु हल्का दीपन पाचक होता है और श्रेष्ठ होता है। रक्त पित्त हरं कंठ जीवा हृदय शोधकम, रक्त पित्त रोग का नाश करता है और कंठ शोधक होता है और जीवा शोधक होता है और हृदय शोधकम, रक्त पित्त हरं कंठ जीवा हृदय शोधकम इस तरह के शोधक होता है और गुणकारी होता है। कंठ रोगों में श्रेष्ठ होता है और जीवा के रोगों में भी श्रेष्ठ होता है और हृदय के रोगों में श्रेष्ठ गुणकारी होता है। इस तरह के एक गुणकारी होता है। आयुर्वेद में लिखा है श्वास कास अरुचि हरन, और श्वास रोग का नाश करता है और कास खांसी इन रोगों का भी नाश करता है। अरुचि हरन, बेहजमी, भूख ना लगनी इन रोगों का भी शमन करता है। अरुचि हरन हृदय तृष्णा हरन स्मृतम, हृदय रोगों का नाश करता है। त्रिशा रोग, प्यास लगनी इन रोगों का भी नाश करता है। ये श्रेष्ठ गुणकारी होता है, शीतल होता है और जिस तरह मकड़ी और वृक्ष का बिच्छू ठूहा इनके विष का शमन कर देता है और गुणकारी होता है। और जैसे मनुष्य जो होते हैं शराब अधिक पीते रहते हैं और इसका पानी बना के पीना और जिम चलाना
दिल घबराना, इन रोगों का नाश हो जाता है और श्रेष्ठ गुणकारी होता है। ये जो वृक्ष होता है नींबू का श्रेष्ठ होता है और बहुत सारे लोग अपने घर पर ही ये वृक्ष लगा लेते हैं। अधिक जानकारी प्राप्त करने के लिए 85 599 6130। मैं वह सरजीत सिंह, गाँव प्यौरी नज़दीक गिद्धड़वा, जिला श्री मुक्तसर साहिब, पंजाब। गाँव प्यौरी, गली नंबर 7414। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जय भीम, जय भारत, नमस्कार, सत श्री अकाल।